तो कैसे हैं आप सभी। तो भाई मैं अभी बहुत कुछ देर पहले बहुत ज़्यादा परेशान था। मुझे नींद वगैरह कुछ नहीं आ रही थी, तो एक गाना आया हुआ है। कसम से भाई मैंने वो सुना, मुझे जहर खाने का भी मन नहीं करा भाई। सुनो, मुझे आत्महत्या करने का भी मन नहीं करा। कसम से बिल्कुल ऐसा लगा ना, बस मरूँ ना, जिंदा रहूँ। वो गाना इतना अच्छा था ना मेरे लिए। बस चलो मैं आपको सुनवाता हूँ, आप भी सुनिए, एंजॉय करिए, फिर आगे मुझे बताना कैसा लगा आपको। Why them want kick it off, me say for start it. Turbo like a house, me say we turbo like a stalky. Popping on me sword, I know them get marky, marky. How you feeling? I'm feeling. मार साले का खोपड़ी तोड़ साले का